अब लोगों से वक्त निकाल कर पौधों से मिलने आ जाया करिए, क्योंकि इनकी सोहबत का जो असर है वो लोगों की सोहबत से असरदार है। इनसे रिश्तेदारी आपको जिम्मेदार बनाती है। वक्त हो जाने पर इन्हें पानी ना पिलाया जाए तो यह आवाज़ लगाते रहते हैं, सूख जाएंगे हम कह कह कर बुलाते रहते हैं। फिर आप खुद ही जिम्मेदारी से इन्हें रोज़ पानी पिलाते रहते हैं। दिन भर खुद खड़े रहते हैं धूप में और आपको छाँव देते हैं। जब आप इनको जान लेते हैं फिर इन्हीं पे दिल, इन्हीं पे जान देते हैं।